ये वॉच मैंने सिर्फ 300 रुपये में लिया था। सोचा था 2 दिन भी नहीं चलेगी, लेकिन अब 30 दिन हो गए हैं और ये अभी भी ठीक चल रही है। इसका डिजाइन सिंपल है, पूरी प्लास्टिक बॉडी है, लेकिन अभी तक ठीक चल रही है। वॉच देखने में नॉर्मल है, लेकिन हाथ में पहनने पर अच्छी लगती है। मैं इसे रोज पहनता हूँ, काम पर भी और घर पर भी, और कभी कभी पानी में भी डाल देता हूँ, तब भी ये खराब नहीं होती। मुझे लगा था 2 दिन में खराब हो जाएगी, पर ये स्ट्रॉन्ग निकली। 300 रुपये में इतनी अच्छी चलेगी सोचा नहीं था। ऐसी और भी गैजेट्स वाली वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें।